दोस्तों हमारे हड्डियां जॉइंट्स आपस में लिगामेंट के द्वारा जुड़ी होती हैं और इस जॉइंट में एक विशेष प्रकार के लिक्विड पाया जाता है जिसे सिनोवियल फ्लूइड कहते हैं, जो हड्डियों के जोड़ों पर ग्रीस का काम करती है, जो दोनों हड्डियों को जॉइंट्स को आपस में रगड़ से बचाती है। दोस्तों अगर आप भी शरीर के किसी जोड़ों के कटकट की आवाज़ से परेशान हैं, चाहे वो एल्बो जॉइंट्स हो, एंकल जॉइंट्स या नी जॉइंट्स, किसी भी तरह के जॉइंट के क्रैकिंग साउंड से गुजर रहे हैं तो इससे आप सावधान हो जाएं, क्योंकि जोड़ों से जुड़ी ये समस्या कई कारणों से हो सकती है और ये बच्चों से लेकर वयस्कों तक किसी को भी हो सकती है, परंतु बुजुर्गों में ये जोड़ों की परेशानी ज़्यादा देखने को मिलती है जिनकी उम्र 40 साल से ज़्यादा है। दोस्तों यदि आपकी उम्र बढ़ चुकी है और आपके जोड़ों में दर्द, सूजन या उसमें से बहुत ज़्यादा कटकट की आवाज़ आती है तो इसका कारण यह है कि आपके शरीर में कैल्शियम की कमी या विटामिन D3 का अभाव या आपके जोड़ों में सिनोवियल फ्लूइड का सूख जाना या लुब्रिएंट की कमी हो चुकी है। दोस्तों होम्योपैथिक में बहुत सारी दवाइयां हैं जो आपके ब्लड में कैल्शियम तथा विटामिन D3 की कमी को पूर्ति करने की काफ़ी बेहतर, सुरक्षित और 100% असरदार हैं, जो आपके जोड़ों में सूखे हुए सिनोवियल फ्लूइड को बढ़ाने में काफ़ी कारगर हैं, जिसके सेवन से आपके जॉइंट्स हमेशा लाइफ लॉन्ग हेल्थफुल रहेंगी। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर शिव शंकर पंडित, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों वीडियो को पूरा अवश्य देखें ताकि आप पूरी तरह समझ पाएँ। तो आइए समझते हैं। दोस्तों जोड़ों में कटकट की आवाज़, जिसे मेडिकल टर्म में क्रिप्टिंग साउंड कहते हैं, इसे ठीक करने की सबसे बेहतर दो औषधि हैं कैलकेरिया फॉस तथा सिम्फाइटम ऑफिसिनेलिस। यह होम्योपैथिक में हड्डियों से रिलेटेड सभी तरह की बीमारियों को ठीक करने की सबसे बेहतर औषधि मानी जाती है। इसके सेवन से आपके शरीर में कैल्शियम तथा विटामिन D3 की पूर्ति होने लगेगी एवं जोड़ों में फ्लूइड की कमी के कारण होने वाले घर्षण, हड्डियों की कमजोरी तथा डैमेज हड्डियां कुछ ही दिनों में रिपेयर हो जाएंगी और आपकी हड्डियां जॉइंट्स मजबूत तथा स्वस्थ हो जाएंगी। सिम्फाइटम ऑफिसिनेलिस 30 दिन में 3 बार 2 बूंद सेवन करें तथा कैलकेरिया फॉस 6 दिन में 3 बार 4 गोली गुनगुने पानी के साथ सेवन करें। दोस्तों इन दोनों दवाओं को कंटिन्यू 3 से 4 महीनों तक सेवन अवश्य करें, चाहे वो एल्बो जॉइंट्स की क्रैकिंग साउंड हो या हिप, हिल या नी जॉइंट से कटकट की आवाज़ आती हो, वहाँ ये दोनों औषधि सर्वोत्तम है। अब बात करते हैं कुछ अन्य होम्योपैथिक औषधियों के बारे में जो हड्डियों से कटकट की आवाज़ के लिए मरीजों की स्थिति के अनुसार सिम्टम के अकॉर्डिंग दी जाती है। क्रिप्टिंग साउंड की अगली मेडिसिन है बेंजोइक एसिड। इसे आप उस स्थिति में लें जब आपके जोड़ों से कटकट की आवाज़ के साथ आप में गठिया की शिकायत हो, रिमेटिज्म हो तथा आपके पेशाब से घोड़ों के पेशाब जैसे दुर्गंध आए, तो ऐसे स्थिति में बेंजोइक एसिड उत्तम है। इसके सेवन से आपके शरीर के जॉइंट्स के क्रैकिंग साउंड कुछ ही दिनों में बंद हो जाएगा तथा साथ ही साथ पेशाब का दुर्गंध और गठिया की शिकायत भी खत्म हो जाएगी। इस औषधि के मदर टिंचर दिन में 3 बार आधे कप गुनगुने पानी के साथ 15-15 बूंद सेवन करें। दोस्तों एक और स्थिति आती है जब आपके हिप जॉइंट्स, कूल्हे की हड्डियों से कटकट की आवाज़ आती हो तथा क्रैकिंग के साथ उसमें दर्द हो, तो ऐसे स्थिति में होम्योपैथिक मेडिसिन आर्जेंटम नाइट्रिकम तथा जिंकम मेटालिकम बेहतर है। इसके 30 पोटेंशियल दिन में 3 बार 2 बूंद सेवन करने से ही हिप जॉइंट से आने वाली क्रिप्टिंग साउंड बंद हो जाएगी तथा साथ ही साथ उसमें का दर्द भी ठीक हो जाएगा। इसकी अगली मेडिसिन है कैलकेरिया आर्ट्स तथा बेंजोइक एसिड। कैलकेरिया आर्ट्स आप उस स्थिति में सेवन करें जब आपके वृद्धा अवस्था में बाएं घुटनों में कमजोरी के साथ चुभने को दर्द हो तथा आपके लेफ्ट घुटनों से कटकट की आवाज़ आए, तो ऐसे सिम्टम में कैलकेरिया आर्ट्स काफ़ी इफेक्टिव है। दोस्तों अगर आपके दाएं घुटने और राइट साइड के जोड़ों से कटकट की आवाज़ आए, तो ऐसे में आप होम्योपैथिक मेडिसिन बेंजोइक एसिड का सेवन करें। इससे आपके राइट साइड के घुटने से आने वाली क्रिप्टिंग साउंड बंद हो जाएगी तथा घुटनों में गठिया रोग के साथ होने वाला चुभने का दर्द बिल्कुल ठीक हो जाएगा। इसके 30 पोटेंशियल दिन में 3 बार 2 बूंद सेवन करें तथा बाएं घुटने की समस्या के लिए कैलकेरिया आर्ट्स 30 दिन में 3 बार 2 बूंद लें। क्रैकिंग साउंड की अगली मेडिसिन है थूजा। इसे आप उस स्थिति में लें जब आपके हाथ या पैर फैलाते समय उसमें से
कट कट की आवाज़ आए, तो ऐसे लक्षण में थूजा लाभप्रद है। इसके 30 पोटेंसी दिन में 3 बार 2 बूंद सेवन करने से ही आपके हाथ या पैर फैलाते समय होने वाली कट कट की आवाज़ कुछ ही दिन में बंद हो जाएगी तथा आप अपने ऐसे जोड़ों के कड़कड़ाहट से मुक्त हो जाएंगे। दोस्तों, सिम्टम के अनुसार दवाइयाँ लगातार 3 से 4 महीनों तक कंटिन्यू सेवन करें, जिससे आपके जोड़ों की ऐसी समस्या जड़ से खत्म हो जाए। दोस्तों, किसी भी तरह के स्वास्थ्य संबंधी जानकारी के लिए हमें फॉलो करें, सब्सक्राइब करें तथा अपनी समस्या हमें बताएं। अगर आप बहुत दिनों से किसी पुरानी बीमारी से परेशान हैं तथा वो ठीक नहीं हो रहा है तो कमेंट सेक्शन में आप उस बीमारी के बारे में बताएं। अगली वीडियो में उस बीमारी की होम्योपैथिक औषधि बताई जाएगी। धन्यवाद।